लगाते हैं तो इनको केमिकल से लगवाना पड़ता है। अगर आप लपकी से केवल सीमेंट से लगवा लेंगे तो ये महीने तो रुकेंगे, बाकी निकल जाएंगे। और जरा इनकी स्ट्रेंथ देखते हैं, ये पोली है कि मजबूत है। पोली होगी तो कुछ आवाज आएगी। आइए एकदम शानदार और मजबूत लगी है, और एडहेसिव से लगी है तो कभी निकल भी नहीं सकती। और 2x4 की टाइप आप कभी भी बिना एडहेसिव के नहीं लगवाओगे। अगर लपकी से लगवाओगे भाग जाएंगे। आओ जरा इधर आओ। कहते हैं कि कोने खोले रह जाते, चेक कर सकते हैं आप, कोई कोना होगा भरा कोना नहीं है।